जायकेदार खाने बनाने के लिए उनके साथ एक बावर्ची भी शामिल था जो लजीज खाने तैयार कर सकता था। उसके हवाले से सबसे ज्यादा सदमे की बात यह थी कि उसकी पिंडली पर एक फोड़ा बना हुआ था। I cooked the heart with him for the nonus to boil the chickens with a merry bonus. मैरी बोनस गुदे की हड्डी। अखुक दे हार्ट विद एम उनके साथ एक बावर्ची भी था फॉर द नॉनस इस खास मौके के लिए। टू बॉयल द चिकन्स मुर्गी का गोश्त उबालने के लिए विद अ मैरी बोनस गुदे की हड्डी के साथ। ऐसे खास मौके के लिए गोदे की हड्डी के साथ मुर्गी का गोश्त उबालने के लिए उनके साथ एक बावर्ची भी था। I cooked the hare with them for the occasion to boil the chickens with the marrow bones. And poor remorse and tart and galangale will cold he know a draught of London ale. Galangale khushbudar jar poudre march and tart tez zaike wala powder. And put the merchant heart and galangale और तेज जायके वाला पाउडर और खुशबूदार जर या मसाले डालकर खाने को चटखारेदार बनाने वाला बावर्ची। वल खोड हिखने हुए अड्रॉक्स ऑफ लंदन ऑले वो लंदन की उम्दा शराब का एक घूंट जग कर भी पहचान सकता था जो तेज जायके वाला पाउडर और खुशबूदार मसाले डालकर खाने को चटखारेदार बनाता था। वो लंदन की उम्दा शराब का एक घूंट जग कर भी पहचान सकता था। एंड टार्ट फ्लेवरिंग And Galangale, he could appreciate well a draught of London ale. He could roast and seethe and broil and fry mutton, matrix, and well bought a pay. फ्री चिकनाई में तलना फी पेस्ट्री की दो तहों के दरमियान कीमा ब्रॉयल सुलाखोदार चूल्हे पर भूनना। ही कुड रोस्ट एंड सेड एंड रोल एंड फ्री वो गोश्त को रोस्ट उबाल तल और भून सकता था। माखन मार्क्रिक्स एंड वर्ल्ड बाग अपेय शोरबा बना सकता था और कीमे की सूरत पका सकता था। वो गोश्त को रोस्ट उबाल तल और भून सकता था और इसके अलावा उसका शोरबा बना सकता था और कीमे की सूरत पका सकता था। He could roast and boil and broil and fry, make stew and well bake a pie. But great harm was it as it struck me that on his chin a marble heart he.
शेन, पिंडली, मॉर्मल, जख्म या फोड़ा। बट ग्रेट हार्म वॉज इट एज इट रॉक्ड मी। लेकिन मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा सदमे की बात ये थी दैट ऑन हिज चेन अ मॉर्मल हार्ट ही, कि उसकी पिंडली पर एक इंतहाई मोहलक फोड़ा था। लेकिन मेरे ख्याल में ये बहुत ज्यादा सदमे की बात ये थी कि उसकी पिंडली पर एक इंतहाई मोहलक फोड़ा था। But great harm was it as I thought that on his chin a bad sore had he. For blank manager that mark he with basti. और चिकन पडिंग वो सबसे मजेदार बनाता था। As for pudding, he made it best. उन जायरीन में एक मल्लाह भी था जिसका ताल्लुक मगरब बैत से था। वो घुड़सवारी कर सकता था। उसकी जिल्द मौसम की शिद्दत की वजह से सांवली हो चुकी थी। वो उम्दा ज़मीर जैसी खसूसियात पर तवज्जो नहीं देता था। बंदरगाह और जहाज रानी के बारे में वो माहिर था। उसके जहाज का नाम मेडेलियन था। A shipman was there, wanting a fairy west hay. उन जायरीन में एक मल्लाह भी मौजूद था जो मगरब बैत से ताल्लुक रखता था। A shipman was there, hailing for in the west. For ox, he wrote, he was of dirty mouth. He rode upon a round sea as he could. Round sea, arm sa gora. Parokh thi boot, jo baat main janta hoon. He was of dirty mode. Wo dart mouth se taluk rakhta tha. He rode upon a round sea as he could. वो एक आम से घोड़े पर सवारी करता था जितना ज्यादा वो कर सकता था। For anything I know, he was from Dartmouth. He rode upon an egg as well as he could. In agony of falling to the knee, a dagger hanging on a last had he. In a gown of folding to the knee, घुटनों तक लंबे खुरदरे से गाउन में वो सफर करता था। A dagger hanging on a lass had he. एक डोरी के साथ उसका खंजर लटक रहा था। वो घुटनों तक लंबे ऊनी खुरदरे से गाउन में सफर करता था और एक डोरी के साथ उसका खंजर लटक रहा था। In a gown of coarse cloth to the knee, a dagger hanging on a cord he had. About his neck, under his arm adorned, the whole summer hard knot his hue all blown. About his neck, उसकी गर्दन के करीब, under his arm adorned, उसके बाजू के नीचे द होल समर हॉट मार्च हिज ह्यू ऑल ब्लोन। मौसम गर्मा की शिद्दत ने उसकी जिल्द को सांवला बना दिया था। उसकी गर्दन के करीब और बाजू के नीचे की जिल्द मौसम गर्मा की शिद्दत से सांवली हो चुकी थी। अबाउट हिज नेक एक्सटेंडिंग अंडर हिज आर्म,
The hot summer had made his hue all brown. And certainly he was a good fellow, for many a draught of wine had he drawn. And certainly, or yakinan, he was a good fellow, वो एक अच्छा शख्स था. फुलमानी अ ड्राफ्ट ऑफ वेन हैड ही ड्रॉ, वो शराब के कई जाम चढ़ा जाता. और यकीनन वो एक अच्छा शख्स था और शराब के कई घूंट चढ़ा सकता था. एंड सर्टेनली ही वाज अ गुड फेलो, फुलमानी अ ड्रॉफ्ट ऑफ वाइन हैड ही ड्रॉन. Troubled thou wert, let the shamed man sleep, of nice conscience took he no keep. Troubled thou wert, borrow se vapsi par, will that shamed man sleep, jab tajar soya hota, of nice conscience took he no keep. वो उम्दा ज़मीर जैसी खसूसियात रखने पर कभी तवज्जो नहीं देता था, यानी बोर्डाउ से वापसी पर जब ताजर सोया होता था तो वो शराब के कई जाम चढ़ा जाता, और वो उम्दा ज़मीर जैसी खसूसियात रखने पर कभी तवज्जो नहीं देता था. On trips from Bordeaux, while shipmen slept, of nice conscience took he no heed. If that he fogged and heard the hero haunt, be water he sent to him home to every lound. और अगर वो किसी लड़ाई पर गालिब आ जाता तो समंदर के जरिए वो हारे हुए अफराद को उनके घर पहुंचने में मदद देता. If he fought and had the upper hand, by water he sent them home to every land. But of his craft to reckoning, well his status, his famous and his dangerous him beside us. But of his craft, लेकिन अगर उसकी महारत की बात की जाए, to reckon well his status. तो वो जोल भाटे के हिसाब किताब में बहुत माहिर था. His famous and his dangerous him beserus, मौजों के बहाव में और अपने इर्द गिर्द मंडलाते हुए खतरात के मुतालक. लेकिन अगर उसकी महारत की बात की जाए तो वो जोल भाटे के हिसाब मौजों के बहाव और अपने गिर्द मनलाते हुए खतरात के मुतलक बहुत माहिर था. पर अब इस क्राफ्ट शुरू रखन वाल हिस टार्ड्स हिस करंट्स एंड द डेंजर्स दैट बेसेट हिम हिस हिर बारवे एंड हिस नोन हिस अलोरी में नाच देयर वाज नोन स्विच फ्रॉम होले टू कार्थाज. बंदरगाहों के बारे में चांद के मुतलक और जहाजदानी के बारे में वो माहिर था. There was no switch from Hull to Carthage. Hull से कार्थेज तक उसका कोई सानी नहीं था. यानी अगर उसकी महारत की बात की जाए तो वो जोल बाटे के हिसाब किताब मौजों के बहाव अपने गिर्द मंडलाते हुए खतरात बंदरगाहों चांद और जहाजरानी के बारे में बहुत माहिर था, और उसकी इस महारत में हुल से कार्टेज तक कोई उसका सानी नहीं था. His harbour and his moon, his pilot trace, there was none such from hold to the Carthage. Hard he was and weasel to undertalk, with many a tempest hard his bird been shock. Tempest
तूफान। हार्ड ही वॉज एंड वेस्ट ऑन द टॉग, बहुत सख्त जान, मोहमजो और समझदार था। विद मैनी अटेम्प्ट्स हार्ड हिज बर्ड बिन शॉक, कई तूफानों ने उसकी धाड़ी को झंझोर डाला था। वो मोहमजोई में बहुत सख्त जान और समझदार था और कई तूफानों ने उसकी धाड़ी को झंझोर डाला था। हार्ड वॉज ही एंड वॉइस इन हिज अंडरटेकिंग्स विद मैनी अटेम्प्ट्स हैड हिज बर्ड बिन शेकन। He knew all the heaviness as the worry for good loan to cap of Finisterre. Heaviness, बंदरगाह, खेप, समंदर या जेल में जमीन का साहल से आगे को निकला हुआ हिस्सा। He knew all the heaviness, वो तमाम बंदरगाहों से भी आशना था। As they were, जो वो थी, from Gutlon to the Cape of Finisterre, Gotland और Finisterre के दरमियान, वो Gotland और Finisterre के दरमियान मौजूद बंदरगाहों से भी बखूबी वाकिफ था। He knew all the heavens as they were from Gotland to the Cape of Finisterre. And every creek in Brittany and Spain, his barge clapper was a Mordelaine. और ब्रिटनी और स्पेन के दरमियान हर नदी से, यानी वो गॉटलैंड और फिनिस्टर के दरमियान मौजूद हर बंदरगाह और ब्रिटेन और स्पेन के दरमियान मौजूद हर नदी से खूब आशना था। His barge clapper was the Mordelaine. उसके जहाज का नाम मेडेलियन था। क्रीक, खलीज या नदी। And every creek in Brittany and in Spain, his ship was called the Magellan.